ओ अरे ये क्या किया तुमने? अरे तुमने तो इसे तोड़ दिया। ओहो, बेकार कर दिया इसको। चलो चलो मैं इसको ठीक कर देता हूँ। चलो मैं इसको बना देता हूँ। ये देखो ये भी तोड़ दिया तुमने, और तुमने इसको भी तोड़ दिया, और तुमने इसको भी तोड़ दिया। ओ तुमने तो सारे टॉयज तोड़ तोड़ के रख दिए ये। चलो चलो मैं इसको ठीक करता हूँ। सबको ठीक कर दूं मैं? ठीक है, चलो मैं सबको ठीक करता हूँ। चलो पहले मैं इसको ठीक करता हूँ। ये देखो ये क्या है? ये देखो, वाओ ये तो ट्रैक्टर निकला। बहुत बढ़िया, देखो कितना बढ़िया ट्रैक्टर है। वाओ चलो ये लो ट्रैक्टर, और चलो ट्रैक्टर से खेल लो। और देखो ओ ये क्या, तुमने तो इसको भी तोड़ा। चलो मैं इसको भी ठीक करता हूँ। ये क्या है? चलो चलो इसको बनाते हैं। ओ ये देखो ये तो डंपर निकला। कितना बढ़िया डंपर ट्रैक्टर ट्रक है। वाह बहुत बढ़िया। चलो चलो लो ये देखो, इसको अब इसको ले लो आप। देखो ये देखो बहुत बढ़िया हो गया ना। ओ ये देखो, ओ ये क्या, ये तुमने इसको भी तोड़ा, ये क्या है? चलो चलो इसको ठीक करते हैं। ये देखो ये तो कार निकली। वाह कितनी बढ़िया कार। वाह ये देखो, ये तो मोटू पतलू की कार है। बहुत बढ़िया। ये लो, चलो इसको भी ले लो। वाह देखो मैंने आपके सारे टॉय बढ़िया कर दिए। ठीक है। वाह यहाँ देखो, यहाँ पर क्या क्या है? ओ ये देखो, यहाँ पर तो स्पाइडरमैन खड़े हुए हैं। ओ इन्होंने क्या, अरे अरे इन्होंने तो सारे एनिमल्स को मार दिया। वाह ये क्या किया उन्होंने? इधर देखो, ओ ये देखो, अरे वाह ये ट्रेन का गेट है, और इस पे क्या है? इस पर जूनियर जी खड़ा है। वेरी नाइस। ये देखो, ओ तो चलो चलो ट्रेन चलाते हैं। चलो मैं ट्रेन को चालू करता हूँ। ये देखो, ये देखो इधर से ट्रेन आ रही है। ओ इन्हें तो टक्कर कर दिया इनको। ओ हटो हटो हटो। चलो चलो इनको हटाते हैं यहाँ से। अरे अरे पटरी से इनको हटाओ। ये देखो ट्रेन जा रही है। बहुत बढ़िया। ये देखो, वो बीच में क्या है? वो ये देखो एरोप्लेन। वाह चलो इस एरोप्लेन को यहाँ लेके चलते हैं। बहुत बढ़िया, यहाँ पर इसको लैंड करा देते हैं। चलो ये देखो यहाँ पर एरोप्लेन लैंड हो गया। वाह इधर देखो, यहाँ पर कितने सारे टॉयज हैं। ओ कितनी सारी गाड़ियाँ यहाँ पर खड़ी हुई हैं। ये देखो वाह, वो यहाँ पर देखो हेलीकॉप्टर। वाह रैबिट, हॉर्स। वाह इधर देखो एलिफेंट भी है। वेरी नाइस। यहाँ देखो, ओ नो नो, यहाँ देखो, ओ यहाँ पर एक और हॉर्स है। वाह यहाँ पर काऊ भी है। चलो चलो, ओ देखो ये क्या है? ये तो घास है। चलो चलो काऊ को खाने के लिए देते हैं। बहुत बढ़िया। चलो चलो काऊ तुम घास खाओ।